सो गाइस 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 आप भी इंस्टाग्राम में कोई भी चैट और यहाँ तो आपको कोई लाइक कर रहा है, कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं आ रही है और आपका साउंड भी नहीं हो रही है मोबाइल के अंदर। बोले तो एकदम साइलेंट हो चुका है मोबाइल इंस्टाग्राम के वजह से। बोले तो कोई भी भाई लाइक करता है तो भाई इन्फॉर्मेशन पहले आता था, और कोई मैसेज करता है तो पहले साउंड होता था, इन्फॉर्मेशन भी आता था, लेकिन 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 अब नहीं आता है। तो कैसे उसको सॉल्व करोगे? तो आपका भी साउंड आएगा। तो ऐसे यहाँ पर बहुत सारा सेटिंग है, किसको करोगे या नहीं करोगे सब बताऊंगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आ जाता है यहाँ पर जो कोई भी सेटिंग है इसको ऑन करके रखना है। लेकिन इस सेटिंग को ढूंढोगे कैसे? इसके लिए आपको सिंपली से कुछ नहीं यार, तो पहले से बता देता हूँ। सबसे पहले आपको कर लेना होगा इंस्टाग्राम ओपन कर लेना होगा। करने के बाद मैं जो सेटिंग कर रहा हूँ ना, आप लोग भी कर लो। आपके पास भी कोई भी मैसेज या तो आपका साउंड भी होगा, सब होगा। आप साउंड भी चेंज भी कर सकते हो आपकी मर्जी से, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आ जाता है, यहाँ पर प्रोफाइल में आ जाना आपका। आने के बाद यहाँ पर आपको 3 लाइन मिल जाता है। 3 लाइन बोले तो 3 लाइन ही हो जाता है। तो यहाँ पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी मिल जाएगा। सेटिंग एंड प्राइवेसी में क्लिक करना। तो सेटिंग प्राइवेसी में क्लिक करने के बाद यहाँ पर से इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। इन्फॉर्मेशन में क्लिक करना आप लोग, ठीक है। तो मैं इन्फॉर्मेशन में क्लिक कर दिया। तो उसके बाद यहाँ पर आपको पहले नंबर पे एक सेटिंग है, इसको ऑफ करके रखना है। यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को, ये आपका ऑन हो जाएगा तो इसको ऑफ कर लेना, ठीक है। क्योंकि भाई इसकी वजह से बहुत लोग भाई इन्फॉर्मेशन आपको भेज नहीं पाता या आपके पास नहीं आता, इसकी वजह से इसको ऑफ कर लेना। उसके बाद यहाँ पर पोस्ट स्टोरीज एंड कमेंट, तो पोस्ट स्टोरी एंड कमेंट इसको भी जाना है। जाने के बाद यहाँ पर जो कोई भी सेटिंग है सबको कर लेना है। एवरीवन ऑन सब ऑन ऑफ कर लेना। ऑन कर लेना, सिर्फ ऑफ है तो ऑन कर लेना। और यहाँ पर से आपको ऑफ है तो इसको एवरीवन कर लेना, ठीक है। आप एवरीवन कर लेना। मेरा सेटिंग भी देख लो क्या क्या है, ठीक है, ध्यान से देख लो। तो यहाँ पर से काम खत्म हो चुका है इसका। और अभी बारी आ जाता है फॉलोइंग एंड फॉलोअर्स। फॉलोइंग एंड फॉलोअर्स में भी सेम चीज़ है, आपको सब ऑफ है तो ऑन कर लेना, ठीक है। और यहाँ पर से मेरा सेटिंग देख लो, मेरा क्या क्या है आप देख कर लेना, ठीक है। मैं ज़्यादा बोलूँगा तो भाई लॉन्ग वीडियो हो जाएगा, इसलिए मेरा जो सेटिंग है आप देख कर लेना। क्योंकि भाई मेरे पास सभी आता है, भाई मेरा साउंड भी होता है और मेरा इन्फॉर्मेशन भी आता है। इसने लाइक किया और मेरा एकदम नाम होके दिखा देता है। तो और उसके बाद ही आ जाता है मैसेज। यहाँ पर मैसेज वाले ऑप्शन में यहाँ पर क्लिक करना। थोड़ा सा लोडिंग ले रही है, लेकिन आप लोग एक लाइक कर दे यार, ठीक है। चलो यहाँ पर से पहले आ जाते हैं। यहाँ पर से देखो मैसेज रिक्वेस्ट, तो यहाँ पर से ये भी ऑफ है तो यहाँ पर ऑन कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर से मेरा जो सेटिंग है वो देख कर लेना, ठीक है। और यहाँ पर से मैंने क्यों इसको प्रोफाइल फॉलो में करके रखा, तो इस ब्रॉडकास्ट चैनल रिप्लाइज को इसको मैंने क्यों मेरा भाई बोले तो प्रोफाइल फॉलो में क्यों करके रखा, इसको एवरीवन नहीं किया क्यों? तो इसको नहीं किया, इसका कारण बोले तो कोई भी आपको मैसेज करता है आपको अननोन करके एक रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन में वो सेव होके रहता है। भाई वहाँ पर जाना है, जाके उसको देखना है भाई वो मेरा जान पहचान है या नहीं है, तब भी उसको मैं मेरा मैसेज बॉक्स में लेकर आना चाहूँगा। तो इसलिए भाई इसको एवरीवन कर दूंगा तो सब मैसेज बॉक्स में आ जाएगा। जो भाई वर्ल्ड का सब मेरे को मैसेज करेगा तो मेरे मैसेज में ही आ जाएगा। तो क्या बात है, सब मेरे को मैसेज कर सकते हैं, ऐसा कोई होता है? भाई रिक्वेस्ट में रहना देते हैं, उसको देखेंगे, हाँ ये मेरा जान पहचान है, उसके बाद उसको एक्सेप्ट करेंगे। तो ऐसी बात है यहाँ पर। इसको आप एवरीवन का बोले तो फॉलो में करके रखना, क्योंकि भाई नहीं तो आपको बहुत लोग परेशान कर सकती है। तो चलो और कुछ नहीं है। और यहाँ पर सब आप सेटिंग देख लो यहाँ पर। और यहाँ पर आपको कॉल सेटिंग में भी सेम सेटिंग मिल जाता है, देख लो। यहाँ पर इसको भी आपको प्रोफाइल फॉलो में करके रखना, क्योंकि भाई इसको एवरीवन कर दूंगा तो आप कोई भी कॉल कर सकता है, भाई अननोन कोई व्यक्ति भी कॉल कर सकता है। तो इसलिए इसको भी आप फॉलो में ही करके रखना, क्योंकि भाई आपने तो जान पहचान वाला ही तो आपको फॉलो करके रखेगा ना, तो वही कॉल कर सकता है। तो इसलिए इसको प्रोफाइल फॉलो में ही करके रखना, ठीक है। तो मैं इसमें करना चाहता हूँ नहीं आप चाहते हो आपको बहुत अननोन व्यक्ति भी कॉल करे तो आप कर सकते हो एवरीवन, ठीक है। और यहाँ पर से लाइव एंड रील्स यहाँ पर से जाना। यहाँ पर भी आप सेटिंग देख लो, सबको ऑन कर लेना है। और जहाँ पर डाउट होगा मेरे को कमेंट में बताना, ठीक है। और यहाँ पर से सब देख लो धीरे धीरे से, यहाँ पर से सब ऑन ही होगा मेरा, क्योंकि भाई ये सब इंपॉर्टेंट इतना नहीं है। पहले का 3-4 ऑप्शन इंपॉर्टेंट था, यहाँ पर सब ऑप्शन ऑन है। यहाँ पर से बर्थडे, इसको भी मैंने ऑन करके रखा है। और अभी बारी आ जाता है, सब तो हो गया लेकिन आपका फिर भी नहीं आ रही है इन्फॉर्मेशन। तो आपको क्या करना होगा, आपका पोस्ट स्टोरीज एंड कमेंट में जाना होगा। जाने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल कर देना। उसके बाद एडिशनल सेटिंग मिल जाता है, एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग। तो सिस्टम सेटिंग में आप लोग जाना है। तो यहाँ पर से आपको ये वाला ऑफ है तो यहाँ पर इसको ऑन कर लेना है। और यहाँ पर जो कोई भी ऑफ है तो इसको सब ऑन कर लेना है। और यहाँ पर आपको नेविगेशन वर्ड के बारे में मिल जाता है, नंबर बैंचिंग, और यहाँ पर से मार्क बैचेस। तो यहाँ पर से आप नो मार्क भी कर सकते हो, क्योंकि भाई आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर क्या हो रही है। तो यहाँ पर आपको सिर्फ नंबर दिखाएगा, कितना रिक्वेस्ट आया, कितना भाई लाइक किया है। यहाँ पर आपको इंस्टाग्राम के ऊपर भी देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ।
तो यहाँ पर देख सकते हो मेरा इंस्टाग्राम के ऊपर एक करके लिखा आ रही है, तो एक करके ऐसे लिखा होकर आ रहेगा। और यहाँ पर से मैं इसको मार्क कर दूंगा तो सिर्फ, और यहाँ पर देख सकते हो वो गायब हो चुका है। और यहाँ पर से नो मार्क करूँगा तो यहाँ पर से वो तो नहीं आएगा यार, वो ऐसी बात है। तो आपके मर्जी से आप कर लेना, मैं तो यहाँ पर से नंबरिंग मैच करके रखता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर आप अभी बारी आ जाता है, इसको सब ऑन कर लिया, अभी बारी आती है रिंगटोन कैसे सेट करोगे। तो रिंगटोन सेट करने के लिए आपको यहाँ पर से सिंपली से आपको इंस्टाग्राम डिस्ट्रिक्ट रिक्वेस्ट वीडियो चैट में जाना होगा। यहाँ पर देखने को मिल जाता है इंस्टाग्राम डायरेक्ट वीडियो चैट, तो यहाँ पर जाना आप लोग। तो जाने के बाद यहाँ पर आपको रिंगटोन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर रिंगटोन देखने को मिल जाता है, रिंगटोन में क्लिक करना, यहाँ पर आप रिंगटोन सेट कर सकते हो। तो जैसे कि मैं यहाँ पर इस रिंगटोन को सेट के लिए तो आप भी कर सकते हो, ठीक है। तो और कुछ नहीं यार वीडियो में, तो यहाँ पर से ये सेटिंग भी देख लो, जहाँ पर भाई जो कोई भी सेटिंग में क्लिक करता हो तो इसको ऑन करके रखना, और इसको भी ऑन करके रखना, इसको ऑफ करके रखना, नहीं तो इन्फॉर्मेशन आपका हाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर से वाइब्रेशन को ऑफ भी रख सकते हो, ऑन भी रख सकते हो आपकी मर्जी से। और यहाँ पर से नीचे की साइड ये वाला ऑप्शन भी ऑफ करके रखना, ठीक है। सब में एक ही सेम चीज़ ही होता है। यहाँ पर देख लो, यहाँ पर भी सेम चीज़ है, तो आप ऐसे करके कर सकते हो। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है, और यहाँ पर भी सेम चीज़ ही होगा, सब में सेम चीज़ है। आप ठीक है कर लेना। तो और कुछ नहीं यार वीडियो में, तो थोड़ा सा भी जानकारी मिला तो एक लाइक कर देना, ठीक है। आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। और चलो आज का वीडियो देखते हैं। जय हिंद, जय भारत।